राकेश यादव जी नमस्कार। कैसे ही आपकी फरमाइश पर एक क्यूट सा रिंगटोन लाए हैं। यदि आप लोगों को भी अपने नाम का रिंगटोन या शायरी सुनना पसंद है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन ज़रूर कर लें। राकेश यादव जी कहाँ हैं आप? दुर्गा जी ने आपको याद किया है दिल से। आप जहाँ कहीं हैं दौड़कर भागकर जैसे भी हो फ़ोन के पास आ जाइए। दुर्गा जी ने आपको दिल से याद किया है। दुर्गा जी का फ़ोन आया है। कृपया करके जल्दी से फ़ोन रिसीव कीजिए मिस्टर राकेश यादव। दुर्गा जी का कॉल आया है, प्लीज़ पिक द फ़ोन।